7 मई को भारत देश के 250 स्थानों पर आपको ऐसे सायरन सुनाई दे सकते हैं। ऐसे सायरन कब और क्यों बजाए जाते हैं और ऐसी स्थिति में आपको क्या करना चाहिए, आइए जानते हैं। युद्ध जैसी इमरजेंसी स्थिति में ऐसे सायरन बजाए जाते हैं। यह सायरन भारत सरकार के द्वारा बजाए जाएंगे, जिसके बाद एक मॉक ड्रिल किया जाएगा। मॉक ड्रिल एक रिहर्सल है जिसमें होने वाले घटना को पहले ही क्रिएट किया जाता है ताकि लोगों को जागरूक और तैयार किया जा सके। ऐसी स्थिति में आपको अपने बच्चों, बुजुर्ग और किसी दिव्यांग पर्सन को अकेले बिल्कुल नहीं छोड़ने हैं। और बाकी के डिटेल्स स्क्रीन पर दिए गए हैं। स्टे सेफ, कीप सेफ एवरीवन।